तो ये देखिए इस तरह का आवाज़ कर रहा है। तो देखिए बिल्कुल भी आवाज़ इसमें नहीं आ रहा है। तो दोस्तों जो आवाज़ करने का जो कारण होता है, तो स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से एक न्यू वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको मैं बताने वाला हूँ, हमारे जो रसोई घर होता है उसमें हम एग्जॉस्ट फैन लगाते हैं। तो दोस्तों कई बार क्या होता है कि वो अचानक से आवाज़ करना शुरू कर देता है। तो मेरे पास एक एग्जॉस्ट फैन है, ये देखिए छोटा। तो इसको मैं आपको चलाकर दिखाने वाला हूँ कि ये किस तरह का आवाज़ कर रहा है। तो इसे पावर में लगाना एक बार। तो मैं ऐसे पकड़ लेता हूँ इसे। तो ये देखिए इस तरह का आवाज़ कर रहा है। तो ये आवाज़ क्यों कर रहा है, निकालना एक बार। ये आवाज़ क्यों कर रहा है वही आपको मैं आज इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो देखिए दोस्तों होता क्या है कि जब हम रसोई में लगाते हैं तो इसमें क्या है कि मिट्टी वगैरह चली जाती है, जिसके कारण इसका जो बुश और शाफ्ट है वो कट जाता है। तो इसे हम खोलते हैं और इसका जो बुश और शाफ्ट है वो कटा हुआ है, उसे चेंज करते हैं। तो चलो आज की वीडियो को शुरू करते हैं। तो इसे खोलते हैं। तो खोलने के लिए हम क्या करना पड़ेगा, ये वाला पेज हमको खोलना पड़ेगा। तो इसे खोल लेते हैं। पेज को खोलने के बाद हमको कैप को हटाना है, तो ये ऊपर की ओर हट जाएगा। इसको हटाने के बाद इसका जो कनेक्शन है ये हटाना पड़ेगा हमें। कनेक्शन हट चुका है और फिर हम क्या करेंगे, कंडेंसर को हटाएंगे। यहाँ से हम कंडेंसर को हटा लेते हैं। तो कंडेंसर हट चुका है। अब हम दोस्तों हम क्या करते हैं, मोटर को खोल लेते हैं एक बार और इसका जो बॉडी है, इसका जो फ्रेम है वो अलग रख देते हैं ताकि हमें काम करने में आसानी रहे। तो मोटर को हमने खोल लिया है। इसका पंखुड़ी खोल लेते हैं। अब ये चारों स्ट्रेट खोल लेते हैं। तो चारों स्ट्रेट हमने खोल दिए। अब हम करते हैं मोटर को ओपन। मोटर को खोलो। तो देखिए यहाँ पर आपको दिखा होगा, ये देखिए शाफ्ट है वो कट गया है। ये देखिए ये शाफ्ट कटा हुआ है और इसका बुश में देखिए इस तरह की प्रॉब्लम आ जाती है। तब क्या होता है, इसमें आवाज़ करना शुरू कर देता है। आगे का कोई चेक करो एक बार। तो ये देखिए आगे का भी शाफ्ट है वो कट गया है, तो इसी कारण ये आवाज़ कर रहा है। तो हम क्या करते हैं, इसका शाफ्ट और बुश बदल देते हैं। तो इस तरह से हमें बुश को निकालना पड़ता है। तो देखिए बुश निकल चुका है। इसी तरीके से इसको भी हम ऐसे ही निकालेंगे। स्प्रिंग को अच्छे से साफ कर लेना है। कवर को भी हम अच्छे से साफ करेंगे। उसके बाद में हम बुश लगाएंगे और इसको हमने यहाँ पर बुश लिया है और 2 नमदे लिए हैं। कभी भी हम बुश चेंज करें तो हमको नमदा भी चेंज कर देना चाहिए, क्योंकि नमदे में अगर कचरा वगैरह रहेगा तो फिर से बुश कट जाएगा। तो हमको नया बदलना है। पहले हमको बुश को इस तरह से रखना है, उसके बाद में ये नमदा लगाना है और फिर इस पे ऑयल लगाना है। ऑयल अच्छे से लगाना है, पलट कर लगाना है। नमदे को हमको पलट लेना है, पलट लेना। ऑयल का प्रोसेस पूरा हो चुका है। अब हम इसमें स्प्रिंग लगाने वाले हैं। कटोरी लगेगी, फिर इस पे स्प्रिंग लगेगा। अब हमको रिपीट लेना है और नीचे की ओर लगा देना है। रिपीट लगाकर इस तरह से रखना है और ऊपर का कवर इस तरह से बैठा देना है।
देखिए ये रिपीट इस तरह से बैठ गया है। इसके जस्ट सामने पहले रिपीट लगा लेना है। इसके सामने हमने रिपीट लगा लिया है। जोर से फिर से फैला देना है इसे। तो 2 रिपीट लग चुका है। तो 2 रिपीट बाकी है, तो 2 रिपीट हम लगा लेते हैं। तो देखिए बुश अच्छे से बैठ चुका है। अब हमको क्या करना है, इसी तरीके से दूसरे कवर में भी लगा लेना है। तो इसका जो शाफ्ट है वो निकालने वाले हैं, तो हम यूज करने वाले हाइड्रोलिक मशीन। तो इसे निकालना एक बार। तो शाफ्ट है वो निकल चुका है और इसमें नया लगा। तो नया शाफ्ट हमने लगा लिया है और और आने दो बस काफी। तो यहाँ पर दोनों कवर में बुश लग गया है, रोटर के अंदर शाफ्ट लग गया है। तो अब हम करते हैं इसे फिटिंग करके फिर देखते हैं कि जो फैन है वो आवाज कर रहा है कि नहीं। मोटर में बुश शाफ्ट बदलकर हमने मोटर को फ्रेम के अंदर फिटिंग कर दिया है और अब हम इसे चलाकर देखने वाले हैं। चलाने के लिए हमें पावर की जरूरत पड़ेगा। अब हम चलाकर देखने वाले हैं पावर में लगाकर। तो पावर में लगाना एक बार और देखते हैं कि पहले की तरह ही ये आवाज कर रहा है कि नहीं। लगा था। तो देखिए बिल्कुल भी आवाज इसमें नहीं आ रहा है। तो दोस्तों जो आवाज करने का जो कारण होता है वो होता है बुश और शाफ्ट का। तो देखिए बिल्कुल साइलेंट चल रहा है और इसमें बिल्कुल भी आवाज नहीं है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।